Hello everyone, Leo Mitra one more time. Today I came up with another resource of TCS Global, a very precious resource of TCS Global. His name is Munna Rana. So today Munna is going to talk about his journey with TCS Global, and obviously he's going to talk about his experience work with TCS Global and about himself also. So Munna, tell us about yourself. Yes, ma'am. My name is Munna Kumar Rana. I am from Jharkhand and I have completed my engineering in CSE from NMIT College, Bhubaneswar. I have completed, I did completed my intermediate from Jharkhand, and also completed my 10th Jharkhand Academic Council in Ranchi. I recently joined in PCS Global December 21 December recently I am joined the PCS and I am employed in 21 PCS December 21 you have joined 22 22 22 yes ma'am 2nd December 22 December you have joined PCS. 22 December I am joined the PCS Global. So Munna, what is the experience with PCS Global? Right now you are seated in PCS Global's Bangalore office, right? You're right, ma'am. I am in TCS Global Mahadevpura office. Mahadevpura office. So can you give us a glance of our office? So our candidate can see, our another associate can see that by moving your laptop. Can you show us the office? Is it Yes, ma'am. possible for you? Definitely, ma'am. Okay. So guys, you can see that this is our office. This is our lobby area probably. And this is the view of our office. This one is cafeteria, right? Yes, cafeteria, ma'am. Yeah. So guys, who is willing to join PCS Global, kindly see the view of PCS Global's Bangalore office. This is located in Mahadevpura, Marathahalli, Mahadevpura. So Yes. whenever, so Munna, right now Munna is seated over there, and he has tried to give us a glance of our office. So Oh, this is okay. for you who has just joined PCS Global. Sit. It's completed. So Munna, tell us about the journey with PCS Global. So who is going to take the interview from our side if you are going to join another company? So, ma'am, I'm joining PCS December 2022, 2022, and my interview is taking Sanjay sir. First, Sanjay sir is first, taken. Okay. yes, ma'am. Sanjay sir is taking my first interview, and interview is going on only 10 and 20 minutes, and Okay. Sunil sir already here, Sure. and ma'am, Sunil sir, Sunil sir, see my resume. It's well and good technical, AWS. I'm working a lot of 2 and 3 projects. A project I am working, and Sunil sir is seeing my resume. It's a good for technical member, and so Sunil sir decided I get a provisional certificate. This guy, you have a good Okay. technical member, your technical So skills. that's why I have asked that who is going to take the interview from our side if Munna is going to join another company from our technical panel. Yes, ma'am. Saroj has said the same thing. Saroj, I have asked the same question to Saroj. Saroj said, okay, I will try and I will try to come and take the interview. Just asking. Okay. So we are going to miss Munna, right? Munna is Yes, going to miss ma'am. PCS Global or not? Yes, ma'am. Okay. So from where you get to know about PCS Global? Sir, my friends are working in PCS Global, but you are Okay. recently you are not working at that moment, but like my brother has joined first PCS Global, and then my friend is forwarding me, you just go to PCS Global. It's a very सॉरी मैम, ये मतलब फ्रेशर फ्रेशर के लिए सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है मैम, क्योंकि एक्चुअली क्या हो रहा था ना कि रिसेशन पीरियड चल रहा था, ये डिसेंबर से स्टार्ट हुआ था एक्चुअली रिसेशन पीरियड. तो मैम मैं बेंगलोर आया था जुलाई में. अच्छा जुलाई में मैंने
मैं बैंगलोर आया था, तो एक इंस्टीट्यूट मैंने ज्वाइन किया जावा फुल स्टैक के लिए। ओके मैम। उसके बाद मैं कंटिन्यू 6 मंथ वहां तक किया, और उसके बाद मैं फाइंड कर रहा था जॉब। मैम काफी फ्रस्ट्रेट था, फाइंडिंग जॉब का चल रहा था मैम। और उसके बाद मुझे इंट्रोड्यूस किया, ये मेरा मेरा भाई है, वो ऑलरेडी पीसीएस में जो ज्वाइन कर चुका था, तो उसने मुझे बताया कि पीसीएस ज्वाइन कर लो और ये फ्रेशर टैग हट जाता है। और उसके बाद मैंने ज्वाइन किया पीसीएस में, और सुनीत सर तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। सुनीत सर फिल्टर कर लिए और प्रोविजनल सर्टिफिकेट दिए, और सर बोले कि 1 मंथ प्रोविजनल सर्टिफिकेट दे रहा हूँ, तुम इम्प्रूव योर सेल्फ, व्हाट्स योर टेक्निकल स्किल, यू हैव अ नॉलेज और नो यू हैव अ नॉट नॉलेज, आई विल डिसाइड यू, यू हैव अ वो गुड बोले कि नॉलेज। जो तुम्हें नॉलेज है या नहीं वो मैं डिसाइड करूंगा, अभी तुम्हारा जो है तुम तुम्हारा टेक्निकल आप स्किल में करो, राइट, आप ये राइट। स्किल योर सेल्फ। उसके बाद 1 मंथ का टेक्निकल मैं ज्वाइन किया एज ए टेक्निकल, एंड मैं बहुत कुछ लर्न किया मैम। उस 1 मंथ में मैंने बहुत कुछ लर्न किया। सर सेल्स फोर्स स्टार्टेड हुआ था, हाँ तो मैंने सेल्स फोर्स में अच्छा मैंने स्टार्ट किया था सेल्स फोर्स, काफी इंटरेस्टिंग था मैम। और ऑल्सो जावा भी चल रहा था, तो जावा में कुछ कुछ चीजें ऑलरेडी मैं कर चुका था, बट वहाँ पे कुछ सीखने को मिला, बहुत कुछ सीखने को मिला वहाँ पे मैं। और फिर आलोक सर से मीट हुआ और आलोक सर मेरा डेमो लिया। आलोक सर इज वेरी गुड पर्सन्स, गुड टीचर्स ऑल्सो, गुड गुरुस। इट्स तो मैम, तो आलोक सर मेरा मैंने जो एक प्रोजेक्ट पे काम किया था, तो आलोक सर मेरा प्रोजेक्ट वो देखे और बोले यू हैव अ पोटेंशियल, यू हैव अ गुड नॉलेज। देन आलोक सर मुझे एक ट्रेनिंग कैलेंडर प्रोजेक्ट में डाल दिए 1 मंथ के आफ्टर। मेरा आफ्टर 1 मंथ 1 मंथ, तो कंप्लीट है। तुम्हारा फर्स्ट जो था वो 3 मंथ का इंटर्नशिप था, बट फर्स्ट 1 मंथ यू यस गॉट द चांस टू वर्क इन प्रोजेक्ट, राइट? यस ये राइट मैम। ओके ओके, तो एक बात तो बताओ मुन्ना, आफ्टर हैविंग दैट एक्सपीरियंस, मतलब ये जो पीसीएस ग्लोबल में वर्क करने का तुम्हारा एक्सपीरियंस हो गया, राइट, तो राइट उसके मैम, पहले जो सिनेरियो था और अभी का जो सिनेरियो है, इसमें कितना डिफरेंस है, क्या तुम फील कर रहे हो अभी आफ्टर हैविंग दैट एक्सपीरियंस? मैम एक्चुअली मेरा पहले पहले था मैम कि नॉलेज नॉलेज ऑलरेडी मेरे पास ज्यादा नहीं था, बट पीसीएस ज्वाइन करने के बाद नॉलेज में स्किल मेरा बढ़ा। जावा थोड़ा सर का आलोक सर का गाइडेंस जो मिला, हाँ आलोक सर के गाइडेंस में मैंने बहुत कुछ लर्न किया मैम। वो मुझे गाइड किए कि कैसे फ्लो, मैंने ट्रेनिंग कैलेंडर प्रोजेक्ट में आलोक सर मुझे डाले, तो ट्रेनिंग कैलेंडर प्रोजेक्ट में मैम एक्चुअली मैंने बहुत कुछ सीखा मैम, कि प्रोजेक्ट आखिर स्टार्ट कैसे किया जाता है, प्रोजेक्ट का फ्लो कैसे होना चाहिए, और प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट का फ्लो ठीक ठाक होना चाहिए, कैसे इंडस्ट्री किस प्रॉपर वे पर किस स्टैंडर्ड पर फॉलो करती है फॉलो प्रोजेक्ट। करती है, ट्रू, हाँ, तो वो बहुत कुछ सीखने को मिला मैम। दिस इज द बेसिक और नॉलेज यू नीड, राइट, वर्क राइट मैम, इन अ प्रोजेक्ट, लाइव प्रोजेक्ट का नॉलेज होना बहुत जरूरी है किसी भी यस कंपनी मैम, में काम करने के डेफिनेटली लिए। तो तुम्हारा इंस्टीट्यूशन का जो नॉलेज था वो तुम्हारा थियोरेटिकल नॉलेज, वो वो तुम्हें, थियोरेटिकल। हाँ और एक्चुअली मैं वहां पे क्रेड ऑपरेशन किया था, मैंने प्रोजेक्ट पे काम नहीं किया था एक्चुअली मैम। तो यहाँ पे आलोक सर मुझे अपॉर्चुनिटी दिए कि तुम यहाँ पे अपना शोकेस करो, तुम्हारा टैलेंट दिखाओ कि तुम क्या कर सकते हो। तो सर मैम एक्चुअली एक्चुअली मैं वहाँ पे अभी अभी रिसेंटली हम लोग का प्रोजेक्ट भी डन हो गया मैम, ट्रेनिंग कैलेंडर प्रोजेक्ट। तो वहाँ पे हम लोग परफॉर्म अच्छा से वेल परफॉर्म किए मैम। हमारा टेक्निकल्स मेंबर, हम लोग 5 मेंबर्स हैं एक प्रोजेक्ट में, ओके, तो तो कौन उसमें हम कौन है लोग अच्छे से तुम्हारे टीम परफॉर्म। मेंबर? हाँ हेमंती है और नीसी लामा है, एंड मैं हूँ, एंड सरोज रिसेंटली ज्वाइन हुआ है मैम। अच्छा, और तो आवर फुल टेक्निकल पैनल इज ओवर देयर, यस मैम, ओके,
और आलोक सर गाइड करते हैं कि फ्लो अच्छा क्या होना चाहिए, और हिलोल सर है, हिलोल सर इज अ वेरी बेस्ट टीचर, मैं ओके ओके बेस्ट ह्यूमन टीचर एंड बेस्ट बीइंग एक्सपीरियंस राइट मैं। ओके वो उनसे उनसे काफी कुछ सीखने को मिला, क्योंकि वो ग्रेट उनका उनका वे है जो पढ़ाने का, समझाने का, टेक्निकल समझाने का, इट्स सुपर मैम। तो यही वो तो हम सब चाहते हैं ना मुन्ना कि कैंडिडेट कुछ सीखे, इसीलिए हमारा जो EILP प्रोजेक्ट चल रहा है अभी, इसमें इनमें जो कैंडिडेट को हमने लिया है तो इन लोगों का भी हम तो यही प्रोवाइड कर रहे हैं जो तुम लोग भी अभी रिप्रेजेंट कर रहे हो EILP को, राइट? यू आर यस मैम, टेकिंग द इंटरव्यूज एंड आफ्टर हैविंग दैट प्रॉपर नॉलेज यू आर आस्किंग द क्वेश्चंस दैट यू हैव सीन दैट दोस कैंडिडेट जो भी EILP ज्वाइन किए हैं उनके पास इतना कुछ नॉलेज नहीं है, राइट? करेक्ट दे आर ओनली मैम, गिविंग द आंसर्स ऑफ द बेसिक क्वेश्चन, समटाइम्स दे डोंट एबल टू गिव द आंसर्स टू द बेसिक क्वेश्चन ओनली. यस सो मैम। तुम क्या बोलना चाह रहे हो उन लोगों को, उन कैंडिडेट को जो अभी EILP में ज्वाइन किए? मैं एक्चुअली यही बोलना चाहता हूँ कि बहुत सी कॉलेजेस होते हैं जहाँ पे प्लेसमेंट नहीं हो पाता है, अच्छी कंपनीज में प्लेसमेंट नहीं हो पाता है, तो जो अपना जो किसी के पास कोई फ्रेशर ऐसा होता है मैम कि एक्चुअली उसके पास टैलेंट होता है बट वो शोकेस नहीं कर पाता है अपने शोकेस नहीं कर टैलेंट्स को। पाता है, ट्रू. हाँ, तो PCS ग्लोबल एक ऐसा वे है कि आप यहाँ पे अपना शोकेस दिखाएं, कि एक अच्छा प्लेटफॉर्म है मैम कि यहाँ पे आप अच्छा अपना टैलेंट को शोकेस कर सकते हैं, और एक अपॉर्चुनिटी मिलता है कि हम इंडस्ट्री में कैसे काम करते हैं। तो एक फ्रेशर का एक ही होता है कि मैम एक्चुअली फ्रेशर टैग तो हट जाता है कि मैं ऑलरेडी मैं यहाँ PCS पे काम कर रहा हूँ, तो वो फ्रेशर का टैग भी हट जाता है, और एक नॉलेज होता है, स्किल बिल्ड होता है मैम। तो यही मेरा क्वेश्चन है, फ्रेशर टैग हट जाता है ये तो ठीक है, ये तो जरूरी है, यस लेकिन ये जो बट अपस्किलमेंट होता स्किल, है ये यस, ओनली क्योंकि ओनली वेयर गिविंग स्किल दैट अस्क यस यस मैम कैंडिडेट दैट अस्क नॉलेज दैट यू विल बी एबल टू वर्क इन अनदर कंपनी दैट्स व्हाई जस्ट जॉइन पीसीएस ग्लोबल. नो इट्स नॉट लाइक दैट, वी आर यस मैम प्रोवाइडिंग दैट नॉलेज ऑल्सो दैट इज नीडेड, ओनली यस नॉट दैट आइडेंटिटी टैग. Along with that, the knowledge that is the most important thing. Without having that, you can't work in a, you can't get any chance through any company. So यस मैम we are providing that also, right, Munna? यस मैम बट यस मैम बट फ्रेशर फ्रेशर को एक बार PCS ज्वाइन करना ही पड़ता चाहिए मैम, क्योंकि तो यही क्योंकि मैसेज सबको दो, क्योंकि फ्रेशर कैंडिडेट को पता नहीं, अभी भी वो लोग ढूंढते फिर रहे क्या करे क्या नहीं करे. क्योंकि अगर जॉब नहीं मिल रहा है तो एक बार ट्रस्ट करके, एक बार PCS आके आप आइए PCS पे एक बार काम करके, और आलोक सर के बहुत अच्छी अच्छी फैकल्टी ऑल्सो मैम अच्छी सब हैं अच्छे हैं, आप और लोग अच्छे हो इसीलिए हम भी अच्छे हैं. आलोक सर, सुनीत सर इज वेरी गुड मैन मैम, क्योंकि हाँ सुनीत सर बहुत काफी सपोर्ट करते हैं कैंडिडेट्स को, फ्रेशर को काफी सपोर्ट करते हैं, और आलोक सर काफी सपोर्ट करते हैं, तो एक बार ज्वाइन जरूर करना चाहिए PCS को मैम। ट्रू. सो यार अब तुम बिजनेस लोअर को मिस करने वाले हो अभी मुन्ना, अनदर कंपनी ज्वाइन करने के बाद? मैं तो कभी PCS को छोड़ूंगा ही नहीं मैम। हाँ ट्रू, दैट्स आई वांटेड टू नो. तो पीसीएस भी तुमको नहीं छोड़ने वाला है, अभी कनेक्टेड हो चुके हो तो हो चुके हो अभी पीसीएस के साथ. मैं अगर आगे कोई भी कंपनी ज्वाइन करूंगा बट PCS से हमेशा मैं कनेक्टेड रहूंगा, खास करके आलोक सर, हाँ आपसे, सुनीत सर, माय प्लेजर. काफी इंस्पिरेशन मिलता है मैम आप लोग को। आप लोग इतना सपोर्ट किए, PCS एक प्लेटफॉर्म बना मेरा करियर बिल्ड होने का, क्योंकि एक्चुअली मेरा प्लेसमेंट तो हो चुका था बट मैंने ज्वाइन नहीं किया था, कुछ रीजंस था मैम ट्रैवलिंग का, ओके तो मैंने मैंने वो कंपनी में ज्वाइन नहीं किया, और मैं जब आया था बैंगलोर तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई थी मैम, क्योंकि फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स ही हुए होते हैं, और अब क्राइसिस, फाइनेंशियल प्रॉब्लम से क्राइसिस था और रिसेशन पीरियड था, अब रिसेशन पीरियड अभी भी खत्म नहीं हुआ है, तो मैंने बहुत कंपनी में इंटरव्यू दिया, तो होप लास्ट ये 2022 लास्ट दिसंबर एक अपॉर्चुनिटी मिला PCS के तरफ से, कि मैंने मुझे एक मौका मिला कि मैं एक बार ज्वाइन करके अपना ये फ्रेशर का टैग, और सीखने को एक्चुअली मैं बहुत कुछ मिला मैं, तो क्योंकि सर का सपोर्ट और टेक्निकल बिल्ड होने का जो प्रोसेस है, ये अपना स्किल बढ़ाने का, यहाँ पे सपोर्ट जितना मिलता है वो काफी इनफ है सर, इनफ है मैम।
मैं उसके बारे में एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ, बट आई कैन काफी अंडरस्टैंड. इंटरेस्टिंग। सो वी लव टू सी द स्माइलिंग फेसेस ऑफ कैंडिडेट लाइक यू. सो दिस इज द ओनली विजन ऑफ पीसीएस ग्लोबल टू गिव यू दैट फर्स्ट प्लेटफॉर्म. लाइक ऑलरेडी यू आर ऑल्सो डूइंग द सेम थिंग विथ अस बिकॉज यू आर टेकिंग द इंटरव्यूज ऑफ द फ्रेशर कैंडिडेट. सो यस मैम, ऑल ऑफ देम वी आर ओनली इन दैट मिशन टू प्रोवाइड देम अ बेटर करियर अपॉर्चुनिटी बिकॉज विदाउट हैविंग दैट करियर अपॉर्चुनिटी और वट एवर यू आर सींग द फ्रेशर टेक दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. एवरी यस पीपल मैम, नीड्स द फर्स्ट प्लेटफॉर्म टू स्टार्ट देयर करियर. सो इफ यस मैम, एवरी कंपनी विल फाइंड फॉर द एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स एंड फ्रेशर वर्ड दे वेयर विल गो. सो पीसीएस ग्लोबल्स मोटो इज टू मेक देम द रेडी कैंडिडेट फॉर द इंडस्ट्री बाय अपस्किलिंग देमसेल्फ एंड बाय गिविंग देम द फ्रेशर बाय गिविंग देम द एनुअली ट्रैक टैग. सो वी आर यस डूइंग जस्ट डूइंग दैट. सो यस मैम। पूना यू हैव वर्क्ड इन ओनली वन प्रोजेक्ट और सेवरल प्रोजेक्ट. मैम, आई वर्क इन ओनली वन प्रोजेक्ट इन पीसीएस, ओके बट इट्स इनफ मैम। यू वर्क इन वन प्रोजेक्ट, यू हैव अ लॉट ऑफ नॉलेज यू आर गेनिंग मैम। सो वन प्रोजेक्ट इज द योर लास्ट प्रोजेक्ट आई थिंक। When you will get to know about the project, that one poor project is the It's last project. your build your skills, ma'am. One project is enough for your skill, Build up your build your skill set. skill. True, true. Yes, ma'am. So, Muna, okay. So, what you wanted to say, the candidates were just going to join TCS Global. Like, right? We have already done the ELP project, and we are our project is already it's going on. Work process is Yes. already going on. So interviews are happening. मैं फ्रेशर को मैं इसी एक बात बोलना चाहूंगा मैम, क्योंकि हम लोग जो कॉलेज में जो पढ़ाई करते हैं वो नॉर्मली मैम वो थियोरिटिकल ही होता है। मुझे हम लोग को प्रैक्टिकल नहीं मिल पाता है, तो जो कंपनी का रिक्वायरमेंट होता है वो फुलफिल नहीं हो पाता है। इट्स अ कंपनी रिक्वायरमेंट, बट फ्रेशर वी कांट फुलफिल मैम। बट एक बार ज्वाइन लेने के बाद पीसीएस, उसके बाद मैम वो थियोरिटिकल एक बार प्रैक्टिकल मिलता है। थियोरिटिकल हम लोग को पता ही होता है, जो फ्रेशर होता है तो उसको थियोरिटिकल पता होता है, बट उसने कभी लाइव प्रोजेक्ट पे नहीं काम किया होता है, नहीं कोई अच्छी प्रोजेक्ट से जिसके जिससे उसका प्रैक्टिकल नॉलेज बिल्ड हो पाए मैम। तो मैं यही बोलना चाहूंगा, एक बार पीसीएस आके आप ट्राई कीजिए, अपना करियर बनाइए, क्योंकि इम्पोर्टेंस है मैम। एक बार आप आके एक बार ट्रस्ट करके उसके बाद अपना ये स्किल बढ़ाएं, एक बार जरूर पीसीएस को ज्वाइन करें, मैं यही बोलना चाहूंगा। Because if you wanted to build your career, then you need to join PCS Global, right? यस मैम, राइट मैम, This is the motto of us. So we are doing the thing. So Munna, congratulations for your new job. Start your थैंक यू career मैम। ahead and make your career. And we are always here to help you. And I want that you need, right now we are going to work in one company. More than Yes. companies come in your list and you join all of them and make a very successful career ahead. Okay. Thank you, ma'am. For now, very good to talk with you. Okay. I will connect you with you any other time. So, Okay, bye for now. ma'am. Thank you, ma'am. And Okay. thank you, BCS. Yes. You're giving me opportunity. Thank you. Thank you, Okay. all of. Okay. Bye for now, Munna. Bye, Have ma'am. a great career ahead. Thank you, ma'am. Yeah.